ہم گرا دیا. یہ جی ماشاء اللہ جی ہماری بیٹی آٹا گوندھ رہی ہے آج تو. السلام علیکم پیارے بہن بھائیو, کیا حال ہے؟ الحمد للہ سب سب ٹھیک ہے. آپ سب کی دعا سے اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. جی پیارے بہن بھائیو, علی شاہ کافی دنوں سے ضد کر رہی تھی, آج علی شاہ ضد سے کامیاب ہوگی. میں نے آٹا گوندھنا ہے تو لگی ہوئی ہے. پاؤں نیچے کرو, پاؤں نیچے کر کے اور گیلا کر کے آٹا ادھر کر لیجیے, یوں کر کر کے نا. ہاں جی بالکل. یہ دیکھو آپ کی ماما بھی ابھی گوندے گی نا, تو ماما کو بھی ساتھ فالو کرو, فالو کرو, فالو کرو ماما کو. یہ ہاتھوں میں آٹا لگ جاتا ہے, آپ دوسرا مکس کرو. پانی ڈالو نا. چلو جی آٹے کی بالٹی کی بالٹی کو وہی تو میں لگا رہا ہوں, آٹے کی بالٹی کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے. خوش کتنی ہو رہی ہے. آپ نے بھی آٹا گننا, سارا گھر بہ کے آٹا گنو. جاؤ ملے سارے ترامیاں لے آؤ. بولو آٹا اتنا بہت زیادہ ڈھیلا آپ کر رہی ہو. یا ابھی اسی میں یہ مکس کرو, یہ سوکھا آٹا. ہاں ہاں جی بالکل. یہ والا اٹھاؤ, اس کے اوپر رکھو. پاپا پاپا آؤچ, آپ کہہ رہی ہے آؤچ. آپ نے آسان کام سمجھا ہوا ہے. ابھی تو روٹیاں پکاؤ, اتنا روتی ہے مجھے, روٹی پکانے دو. ابھی 8 سال کی ہے تو اب میں کہتی ہوں ہاتھ جل گیا تو میں کیا کروں گی. اوپر سے اتنی گرمی ہے, گرمیوں میں تو ذرا سی بھی جلن ہو تو بس اس طرح سے پتہ نہیں کیا ہو گیا. اب نہیں پانی ڈالنا تھا. ماشاء اللہ سے کافی حد تک گوند گوند چکی ہے نا. ہاں جی بس ترامی نہیں اس کو صاف کرنی آتی. آہستہ آہستہ ترامی صاف کر لے گی ایسے جیسے. اب یہ دیکھو ماما صاف کر رہے ہیں. یہ دیکھو ماما کیسے کر رہے ہیں. لازمی نہیں ہے کہ ناخن بڑے ہوں تو. ناخن نہیں مارتے, انگلیوں سے ہوتا ہے, ناخنوں سے نہیں ہوتا. اس کو اٹھا لو. یہ نمک ڈالا جا رہا ہے جی, نمک جیسے ترامی میں ڈالا یہ کھانے کے لیے. ماشاء اللہ سے ہماری بیٹی پہلی دفعہ آٹا گوندھ رہی ہے, کیا بات ہے, صدقے جاؤں. ماشاء اللہ سے ماشاء اللہ سے میری بیٹی نے آٹا بہترین گوندھ لیا ہے. ہاں جی آج آپ نے بتایا تو پھر بھی ہے نا. روٹی بابا کو کھلاؤں گی. بالکل جی. کیسا لگا آپ کو آٹا گوندھ کے پہلی دفعہ؟ میں نے کہا آٹا چپکتا ہی ہے نا, صرف ابھی اس سے ترامی نہیں اچھے طریقے سے اس طرح صاف ہوتی. بالکل یہ مکھیاں ساتھ ساتھ یوں ایک ایسے ایسے کرتے ہیں. بالکل چلے آپ کی کوشش اچھی ہے, انشاءاللہ جو نا آپ تھوڑا تھوڑا آٹا لے کے نا گوندا کرنا تھوڑا تھوڑا. جی ہاں جی نال مجھے بھی اتنی دیر ہو گئی اس کو گنا. کوئی بات سہولت بھی تو یوں یوں کرو, نہیں تو مکھیوں والا آٹا. اچھا او تکو او لے گی تو سہولت بھی تو آپ کی ہوگی نا, دیر لگی ہے تو سانیاں بھی تو آپ کے لیے ہوں گی نا. جب ہوگی دیکھی جائے گا, ابھی تو بیچاریاں بچیاں چھوٹی ہیں. صحیح ہے چلے ٹھیک ہے. آپ نے آٹا گننا چھونی نے آٹا گن جو نہیں بھی کہہ لی میں آٹا گوندھوں. بس ٹھیک ہے اس کو بھی دو ابھی ابھی. ٹھیک ہے آٹا تیار ہو گیا ہمارا تو ابھی اس کے تھوڑی دیر بعد ناشتہ ہمارا تیار ہو گیا. جب جی اس کی روٹی پکے گی نا پھر آپ کو دکھائیں گے. اس نے ہاتھ پاؤں دونوں پاؤں یہ دیکھ کے کپڑے یہ دونوں پاؤں آٹے سے بھرے. کوئی بات نہیں چلے ٹھیک ہے, اتنا تو ہوتا ہے نا. آپ نے بھی پہلی دفعہ جب کیا ہوگا اتنا تو کچھ ہوا ہوگا. پہلی دفعہ کیا, ابھی بھی یہ دیکھیں میرے کھڑے ہو کے آٹا گوندھو نا سبیل کے اوپر رکھ کے, پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ نیچے بیٹھ کے گوندھو, اوپر سے یہ تنگ کر رہی ہے, ادھر سے وہ تنگ کر رہی ہے. آیت وانیاں اپنے کہہ رہی ہے میں نے بھی آٹا گوندھنا, تو ان سب کو پیچھے کرتے کرتے پھر ظاہر بات ہے ہاتھ ادھر ادھر لگ ہی جاتا ہے. جی جی ٹھیک ٹھیک ہے جی. آٹا ہمارا ہو گیا تیار تو ابھی جو ہے نا اس میں ڈالیں بول میں. ہاں جی ہو گیا اب چلیں ٹھیک ہے.
अब मैं जी मुझे पैसे दे, आप मुझे पहले बकाया देना। मैंने ख्वाब में आपको 50 रुपए दिए थे तो उसमें 40 रुपए बकाया था ना, आप सच बोलने ने तोबा तोबा, इतना बड़ा झूठ दे उसको पैसे। एक तो वो मैंने ख्वाब में उसको 50 रुपए दिए थे, वो किधर गए हैं? 40 रुपए मुझे दो। वो ख्वाब में दिया था ना, आप सच में देना। वो मुझे 40 रुपए बकाया दो भाई। 40 रुपए मैं किधर से दूं? नहीं आप चीज खा चुके, मैं आपको दिए थे मैंने ख्वाब में 50 रुपए से दिए थे, आपने इसने मुझे वापस भी नहीं किए। पापा मैंने आपको ख्वाब में वापस किए, डबल वापस किए, तो आप मुझे डबल वापस करें। मुझे वापस ही नहीं आए। अगर मेरे पाकर से 10-20 के नोट निकल आए, आप कह रहे हैं डबल नोट वापस किए, 10-20 निकल आए, एक 10 रुपए भी निकल आए आपको मैं 20 रुपए दूंगा। 10 रुपए भी मेरे लिए नहीं है। 100 रुपए अच्छा नहीं, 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 इसने 100 रुपया अगर मेरी जेब से 100 का नोट भी निकला तब भी माँ बेटे दोनों को डबल दूंगा। मेरे पास 50-50 वाले हैं, लीशा सुबह लेके आई थी, अब दोनों माँ बेटे फंस गए। 50-50 रुपए दिए थे। जी हाँ। नहीं है तो अब भी दे। अच्छा देता मेरा सोना छिट जाएगा, मेरा पिक्चर, मेरा पिक्चर, मेरा सोना, मेरा पाला अभी देता हूँ आपको। पहले अपनी हालत सेट करो, ठीक है ना, बाल चाल सेट करो तो फिर निकलो। ये क्या हुआ? पता नहीं किसी बच्चे ने मेरे हाल में धक्का दिया है ना, तो ये इसके जो पाए हैं ना ये इधर उतर आए हैं, तो ये फ्रिज ऐसे हुआ है, तो मैंने इसको आगे किया तो ये पीछे से ये दीवारों के साथ कितना चूना। हाँ जी, ये पानी ना मारना अलमारी पे लगेगा। नहीं ये इधर मारूंगा ना, नीचे नीचे मार के तो उसको नीचे से निकालूंगा ना, इधर से निकाल लें, नीचे अलमारी के नीचे से ना निकालें। ये देखे कितना चूना है, तो उधर हो जाओ, बहुत बुरे हालात है भाई। हाँ जी, अब ये देखिए आपके कपड़े सारे ब्लैक से वाइट हो गए, कमीज तो कम से कम उतार देते, बाजुओं वाली बनैन पहन लेते। अब ये किसी को बुलाएं, साथ होकर करवाएं। मान के बाबा आराम से फ्रिज को ना कुछ हो, ये बच्चे से नहीं उधर होना। ये क्या हुआ? ये पता नहीं किसी बच्चे ने मेरे हाल में धक्का दिया है ना, तो ये इसके जो पाए हैं ना ये इधर उतर आए हैं, तो ये फ्रिज ऐसे हुआ है, तो मैंने इसको आगे किया तो ये पीछे से ये दीवारों के साथ कितना चूना। हाँ जी, ये पानी ना मारना अलमारी पे लगेगा। नहीं ये इधर मारूंगा ना, नीचे नीचे मार के तो उसको नीचे से निकालूंगा ना, इधर से निकाल लें, नीचे अलमारी के नीचे से ना निकाल लें। ये देखे कितना चूना है, तो उधर हो जाओ, बहुत बुरे हालात है भाई। हाँ जी, अब ये देखे आपके कपड़े सारे ब्लैक से वाइट हो गए, कमीज तो कम से कम उतार देते, बाजुओं वाली बनैन पहन लेते। अब ये किसी को बुलाएं, साथ होकर करवाएं। मान के बाबा आराम से फ्रिज को ना कुछ हो, ये दीवार उस दीवार के साथ पानी मार लेना, ऊपर मारे। ओए वो अलमारी के नीचे चूना ही चूना। ये देखे चूना दीवारों के साथ बिल्कुल अटका हुआ है चूना। ये देखे मुल्तान एक कढ़ाई के ऊपर से ढक्कन नीचे फेंक गए, ये खिड़की में से दाल खा रही है। मुल्तान ये कौन सी हरकत है? इधर दो मोशन लग जाएंगे, जिंदा बेबी इसका ढक्कन बदतमीज। मुन्ता मिर्ची लगी, फोन मार रही है, इसको पानी दो, खिड़की में से चम्मच निकाल के तो खा रही है। मेरे बाबा जाने फ्रिज साफ किया, फ्रिज साफ करके हट गए हैं बाबा आराम से। मेरे बाबा जाने फ्रिज सेट करके रख रहे हैं बाबा जी, बाबा जाने सही आराम से। जी प्यारे फ्रेंड्स, आपको जैसा पता मुंतहा चलना शुरू किया है था उसने, तो अभी तक हमने कोई मीठी चीज़ नहीं बांटी। अलीशा कब से पीछे लगी थी, हम मामा हमें गुलाब जामुन बना खिलाएं
उसने उस पर मोबाइल में देखा है तो मुझे बहुत तंग कर रही थी। और मुझे भी बड़ी शौक़ थी, मैं गुलाब जामुन दोबारा बनाऊँ, फर्स्ट टाइम बनाया था मुझसे सही नहीं थे बने, वो सख्त ही रह गए थे। तो आज मैंने कहा आज मैं कोशिश करती हूँ बनाने की, तो अब देखें आप सब मेरे साथ रहना, वीडियो को स्किप नहीं करना, जल्दी से लाइक कर दे वीडियो, प्लीज़ फुल वॉच करें। ये आग जल गई, आग जल गई है। अब ये मैं चाशनी के लिए पानी रखने लगी हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक कप मैंने डाला हुआ था, अब ये गिलास एक और डाल दिया। ये मेरी दो कप चीनी, क्योंकि इसमें ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं चाहिए होती मेरे ख्याल से। आप सब ने दुआ करना अच्छी से बन जाए, बस यह तो फर्स्ट दफ़ा नहीं है, दूसरी दफ़ा है। क्या करें बच्चों, किसी से आके मजबूर होना पड़ता है। ये हमारी ब्रेड, मक्खियाँ बैठ रही थी इसके ऊपर, मैंने कपड़ा डाल दिया। ये तो मुझसे छुरी से नहीं उतरेगी, ये मैं हाथों से ही उतार लेती हूँ। ये मैं सारे ब्रेड की इसी तरह उतार देती हूँ, ये हाथों से भी आराम से आसानी से उतर रहे। ये सारे पीसेस करके फिर आपसे मिलते हैं। हाँ जी, तीन है तो इलायची ज़रा ज़रा से मैंने खोल दी है खुशबू के लिए, मुझे इलायची का जायका बहुत अच्छा लगता है। अब ये हल्की आँच में चाशनी बनती रहेगी, मैं इसको ढक देती हूँ। ये माशाल्लाह से हमारे सारे छिलके इसके उतर चुके हैं और ये कट भी चुके हैं लास्ट से काटने के लिए। ये मैंने ज़ाया नहीं करने, इसको मैं सुखा कर रख दूँगी, जब आलू की टिक्कियाँ वगैरह बनाऊँगी तो उसके साथ बच्चों को लगा दूंगी, क्रिस्पी क्रिस्पी बन जाए। ये हमारे माशाल्लाह से ब्रेड कटिंग हो गए, आप ये सूखा दो। ये शाइनिंग के लिए दो स्पून नमक मैंने घी डाला, अल्लाह करे अच्छे बन जाए। बिस्मिल्लाह, पहले थोड़ा सा दूध डालूंगी। बिस्मिल्लाह, इतने मज़े की खुशबू ब्रेड और दूध की। ये बिल्कुल बारीक करना है इसको? हाँ जी, आटे की तरह कर देना। अच्छा, माशाल्लाह से हमारा सारा प्रोसेस जारी है। इधर चाशनी रखी हुई है, चाशनी मेरी और बॉयल हो रही है मेरे ख्याल से, मैं एक दफ़ा देख लूँ, ये ना वो गिरते चूल्हा ही गंदा हो जाए। हाँ जी, चाशनी बॉयल हो रही है और वो इधर आयल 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 भी रखा हुआ है। आयल रखा है मैंने, अभी गर्म नहीं रखा क्योंकि इसके लिए हल्का गर्म हो। जी जी, हमें आपने गूंदने भी नहीं दिया और आपने एक उठा लिया है। मामा जी मुझे दे दो, मुझे दे दो, खा लो मेरी बेटी, चलो नहीं पालो, दूध पड़ा पी लो, दूध पी लो ना, नहीं पीना दूध कड़ा वाली है ना कच्चा। ये हमारी चाशनी माशाल्लाह से तैयार, अभी इसने मजीद और पकना है चाशनी ने, तो गाढ़ी होगी तो फिर जो है। हाँ जी, तो ये हमारा मेथड भी तैयार हो गया और अब इसको जो है ना ये गोलियाँ बनाऊंगी। ये इतनी बड़ी गोलियां, ये पक्के होते हैं ना। अच्छा, फिर भी हल्की आंच में इसको पकाऊंगी। तब रोटी तो पक्की होती है ना प्यारे बहन भाइयों, सिर्फ ऊपर कलर लेके आना है। कितना प्यारा गोल मटोल बना है, बिल्कुल। ये हमारा ऑयल डाल रहे हैं, अब हमारा ऑयल हल्की आंच पे गर्म होगा। ये बीच में किसी का चेहरा नजर आ रहा है। तो माशाल्लाह हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है, ये हमारी गोलियां भी तैयार हो चुकी हैं।
ये मैंने बिल्कुल चुटकी सा कलर डाल दिया, ये हमारा चुटकी सा कलर बिल्कुल जो है ना डल गया। अभी गोलियां भी अभी तैयार हो गई हैं, इसमें मैंने दो कतरे केवड़ा एसेंस डाला है, ये वाला दो कतरे डाला है। अब ये मेरी चाशनी बिल्कुल तैयार होगी, इसको मैं बंद कर दूँ। हमारी चाशनी माशाल्लाह से तैयार हो गई है। हाँ जी। अब आयल भी हल्का हल्का गर्म है। अब हमारे गुलाब जामुन के बाउल, ये बिस्मिल्लाह, ये आप देखें जी माशाल्लाह से सही उबल रहे हैं, ये माशाल्लाह से सारे डाल चुके हैं। अब आस्ता आस्ता रेड भी हो रहे हैं, रेड नहीं करना, येलो कलर लाइट, ये येलो कलर है ये। हाँ जी, ये तो पहले डाले ना जी जी, इनका कलर हो गया। ये देखिए हमारी बिल्कुल हल्की आंच है, बिल्कुल हल्की आंच पे करनी है, क्योंकि हल्की आंच पे ये जो है ना बिल्कुल हल्का लाती रहूँगी, इसका कलर बहुत बराबर बराबर आ जाएगा। अब ये इनको थोड़ा सा और कलर दे रही, ये वो वाले पहले मसलन जो हो गए हैं येलो वाले जो शुरू शुरू में डले हैं, जैसे जो ज़्यादा गर्म, ज़्यादा गर्म थे, ज़्यादा गर्म आयल था ना। प्यारे व्यूअर, जब ये मुझसे लड़ते हैं ना, इनकी आवाज़ वो पूरा मल्ला सुनता, जब ये वीडियो में बोलते हैं ना इनकी आवाज़ ही नहीं निकलती, हाँ जो ब्रेका लग जाती है आवाज़ में। ये हमारा येलो हो चुका है और ये अब जा रहा है हमारे, हमारा इतना प्यारा गुलाब जामुन ने कलर पकड़ा है। अब ये तो ये ढक्कन ही हो, आखिर हमारे ही हाथ लगे थे। माशाल्लाह से ये हमारे तैयार हो चुके हैं, बहुत जबरदस्त। इस तरह बाजार के कलर मैंने खुद लाइट लाया, वो बिल्कुल काले काले नहीं अच्छे लगते। ये जो मैंने पहले डाले थे ना चाशनी में, वो निकाल के लाई हूँ, अब दूसरे फ्राई करके मैंने पतीले में डाल दिए, वो पड़े हुए, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी, मैं वहाँ से उठ के इधर आ गई हूँ, क्योंकि ऊपर हमने तिरपाल भी लगाया हुआ है खाना है मेरा। ये देखो माशाल्लाह इतने मज़े के सॉफ्ट बने, सॉफ्ट सॉफ्ट बने, जिस तरह बाजार के नहीं होते। आयत को चेक कराएं, गर्म तो नहीं है ये ना? ओके चेक, गरम है, गरम है, गरम गरम में निकाल के लाई हूँ ना, बाकी पड़े हुए इंशाल्लाह बच्चों को दूंगी, अभी फिलहाल दो दो दूंगी, फिर बाद में दूंगी एकदम ज़्यादा मीठा, बच्चों को नहीं देंगे क्योंकि हम लोग मीठा शौक से नहीं खाते। ये मुंतहा के चलने की खुशी में आज हमने मीठा बनाया है, काफ़ी दिनों बाद डबल खुशी है ना, हमारी बेटी ने आटा भी गूंदा है। हाँ जी प्यारे बहन भाई, और बताऊँ क्या, हमारे में बच्चा जब चलता है पहली दफ़ा तो हम करते हैं मीठी रोटियाँ बनाते हैं, तो इस दफ़ा मीठी रोटियाँ नहीं मैंने बनाई, हर दफ़ा ही कुछ डिफरेंट होता, कभी मीठे चावल, कभी कुछ ना कुछ, जो भी हमें तफी को माशाल्लाह से हम बनाते हैं। अब मैडम जी ये चेक हो, ये चेक कर लो जी, जज साहब चेक करें, बहुत गर्म है, थोड़ा सा हल्का इसके मुंह में डालें, माजिद के नाराज हो गए, स्पून से खानी है, स्पून से खिलाएं, गर्म है ना, गर्म है अभी, गर्म है ना, ये स्पून से, ये कह रही है सारा मैंने खाना है, तो इसीलिए जो नाराज, आप खुद ही चेक कर लें। बहुत मजे के बने प्यारे व्यूअर्स, अब मैं बनाती रहूंगी इंशाल्लाह, इंशाल्लाह इंशाल्लाह, और ऊपर जो ये कश हुआ हुआ खोपरा डाला इसका तो और ही ज्यादा मजीद जायका है, मजा आ गया मुझे, मेरे मुंह में ऐसे ही पानी आ गया, खाए ना, कितने बने प्यारे व्यूअर्स, मैं आपको ये वाला तोड़ के दिखाती हूँ, गरम मेरा, अरे बहुत गर्म है, पुती पुती के खाओ, ये देख के बहुत मज़े के बने हैं माशाल्लाह, बहुत गर्म है। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, और आप सबने मुझे लाजमी बताना है मेरा गुलाब जामुन कैसे तैयार हुए, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।